वेलकम बैक टू माई व्लॉग्स। अभी आपने जो एक छोटा सा क्लिप देखा होगा वो आज मॉर्निंग का है। मैं मतलब टिमटिम को छोड़ने के बाद में, मतलब स्कूल छोड़ने के बाद में थोड़ा सा हम लोग वॉक पे चले गए थे। सो तभी मैंने सोचा कि मैं व्लॉग स्टार्ट करती हूँ, बट कैमरा ऑन किया एंड ऑफ कर लिया, कुछ भी नहीं किया। सो आज का दिन मेरा बहुत बिजी वाला दिन था, बट मैंने आज सोचा था कि मैं आज व्लॉग जरूर करूंगी। सो अभी जस्ट मॉर्निंग का तो बताया मैंने आपको, थोड़ा बहुत वॉक करके ब्रेकफास्ट वगैरह किया। फिर आज मुझे पार्लर जाना था, बहुत दिन से टल रहा था। सो पार्लर गई थी मैं एंड फिर उसके बाद में घर आकर के वही लंच वगैरह प्रिपेयर करना और ये सारी चीजें भी मुझे वीडियोस आज शूट करने थे, क्योंकि जैसे कि मैंने लास्ट व्लॉग में आपको बताया था मेरी सिस्टर आई थी न्यू ईयर्स के लिए। मैंने आप लोगों को भी न्यू ईयर्स भी विश नहीं किया करती हूँ थोड़ी देर से, ठीक है। सो मेरी सिस्टर आई थी, फिर वो गई। क्या हुआ, पूरा न्यू ईयर फैमिली वाला था, और जब फैमिली से कोई आता है और जाता है तो उसके बाद ना एक दो दिन तो मेरा कुछ करने का मन नहीं करता है। सो फाइनली आज से मैंने सोचा था कि काम स्टार्ट करूंगी। सो काम किया एंड आज नेल पेन भी चेंज करी, बताना कैसी लग रही है। एंड हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल ऑफ यू। और जितना अच्छा 2019 था हमारा, भगवान करे उतना ही अच्छा 2020 भी हो, और उससे भी अच्छा हो तो बहुत अच्छी बात है। सब खुश रहे 2020 में, मतलब सब अच्छा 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 हो, यही मेरी विश है। सो मैंने इवन इंस्टा पर भी मैंने न्यू ईयर्स कल विश किया। मतलब मैं बिल्कुल दुनिया से कट गई थी 2-3 दिनों के लिए। मुझे लगा यार मेरे इंस्टा पर भी बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, मैंने अभी तक मैसेजेस के रिप्लाई भी नहीं किए। सो सॉरी फॉर दैट। सो बस वही अब धीरे धीरे ट्रैक पे आ रही हूँ। सो आज इसलिए व्लॉग स्टार्ट किया है। बस अभी अराउंड आई थिंक 5 o'clock हो गए हैं शाम के, या 5:30 बज गए हैं। तो बस अब मैं जाऊंगी, चाय शाय बनाती हूँ। आज फ्राइडे है, सो मे बी हम लोग कहीं बाहर ऐसे घूमने वूमने जाने का प्लान नहीं है। मैं बस अब जा रही हूँ, चाय बनाऊंगी, डिनर अभी प्रिपेयर कर लूंगी। फिर हम लोगों को आज रिलायंस जाना है, ग्रोसरी नहीं लेना, ग्रोसरी आइटम सब है अभी घर में। ग्रोसरी में मेन जो होती है मतलब आटा, चावल, दाल, तेल, ये सारी चीजें हैं। मुझे बस थोड़ी बहुत निकनाक चीजें लेनी है, ड्राई फ्रूट्स वगैरह लेनी है, और सोप बार वगैरह लेना है। चलिए मैं बाहर चलती हूँ, फिर बातें करती हूँ आप लोगों से। चेंज कर लूँ, फेस वेस धो लूँ एंड फिर बात करती हूँ, ओके। हमने डिनर कर लिया है और अब हम, जैसे कि मैंने आपको बताया था, रिलायंस फ्रेश जाने वाले हैं थोड़ा बहुत सामान लाने के लिए। और डिनर में मैंने आज बहुत ही यूनिक चीज बनाई थी, मेरे लिए यूनिक थी। नहीं पता आप लोगों ने खाया होगा कि नहीं, खाया है तो बताना। रेसिपी में तो शॉपिंग हो गई। शॉपिंग क्या हुई, थोड़ी सी ग्रोसरी। क्या हुआ, हाँ तो मैं बात ही नहीं कर पा रही हूँ ना। मैं सबसे पहले डिनर की बात कर रही थी कि डिनर में मैंने आज बहुत ही यूनिक सी चीज़ बनाई थी। क्या बनाया था मैंने, जो स्वीट पोटैटो होता है ना, शकरकंद, उसके पराठे बनाए थे। थोड़ा मीठा होता है वो, पहले मैं भी सोच रही थी शायद अच्छा नहीं बनेगा, बट उसका जो मसाला है ना उसको थोड़ा सा ज़्यादा स्पाइसी, जैसे कचौरी में होता है मसाला, थोड़ा सा ज़्यादा स्पाइसी करके बनाने से बहुत अच्छा लगता है। और उसका जो आटा था वो मैंने मेथी के पराठे वाले आटे के अंदर शकरकंद का बहुत अच्छा मसाला बना के स्टफ किया था, बहुत टेस्टी था। रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। मैंने आज बना लिया, फिर उसके बाद मुझे लगा रेसिपी शेयर कर मतलब शूट कर लेंगी थी। एंड उसके साथ मैंने करेले की लॉन्च बनाई थी। बाकी बैग सब पीछे डिक्की में है, ये टिमटिम में आगे रखा है। चलिए घर चल के बात करते हैं। तो घर आ गए हम लोग एंड रास्ते में हम लोग कहीं नहीं रुके थे वैसे देखा जाए तो। एक बस फर्नीचर वाले क्या रुके थे, थोड़े बहुत घर में थोड़े से चेंजेस कराने हैं, उसके लिए बताऊंगी आगे अगर किया तो। और फिर हम लोग घर आ गए, मतलब ऑलमोस्ट हम 8:30 में रिलायंस से निकले और 10 बजे हम घर आए। इतनी देर रुक गए थे हम एक शॉप पे, और बस फिर घर आ गए। और जो फ्रिज में रखने का आइटम था वो रख दिया मैंने, और जो बाहर रखने का आइटम है वो सब यहीं पर है, इसलिए कुछ भी ऐसा दिखाने जैसा तो नहीं लाया है मैंने। जैसे मैंने बताया था ड्राई फ्रूट्स लेने थे,
ड्राई फ्रूट्स ले लूं। एक और बड़ा बैग है। अभी वो भी आ रही है मकर संक्रांति, तो तिल्ली के लड्डू वगैरह बनते हैं। मुझे भी आता है बनाने, मतलब एक्सपर्ट नहीं हूँ, ठीक ठाक बन जाता है मुझसे, बट मैं श्योर नहीं हूँ इस बार मैं कितना बनाने वाली हूँ। इसमें मैं बहुत ही छोटे छोटे से पैकेट्स लाई हूँ, 2 पैकेट, वही बस थोड़ा सा शगुन करने जैसा। तो तिल्ली लाई हूँ। बाकी मेरी मम्मी तो फल्ली दाने के, तिल्ली के, वो मुर्रा होता है ना पफ्ड राइस, उसके, फिर जो चूड़ा होता है पोहा, उसके लड्डू, बहुत सारी चीजों के लड्डू बनाती हूँ मम्मी। इसमें क्या बोलते हैं मकर संक्रांति में मैंने एक ये लिया, रागी का ठेपला। रागी तो वैसे भी कितना हेल्दी है, मैंने रागी लाया है, मतलब थोड़ा उसका डोसे जैसा बनाती हूँ, डोसा बनाती हूँ रागी का, बहुत टेस्टी लगता है और हेल्दी तो है ही। जैसे डिफरेंट से मैंने, हाँ ये चीज है टिफिन के लिए, एक मैंने ये हॉटपॉट वाला टिफिन लिया है। आपको पता होगा मैंने बताया था कि मैंने हर चीज स्टील पे स्विच कर लिया है, मतलब मैं टिम को अब स्टील के ही टिफिन देती हूँ, चाहे फ्रूट टिफिन हो या जो मेन मील टिफिन है वो। बट अभी ठंड इतनी मतलब बढ़ गई है पुणे के हिसाब से, तो लास्ट 3 डेज से अच्छी खासी ठंड है, तो अब क्या ऐसा लगता है ना खाना एकदम ठंडा हो जाता होगा जब वो खाती है, तो इसलिए मैंने ये छोटा सा एक हॉटपॉट ले लिया उसके लिए। पराठे वगैरह अगर तो थोड़े गर्म तो रहेंगे, एकदम बर्फ नहीं होंगे। इसके अलावा वही जैगरी वगैरह, बस कुछ भी ऐसा खास नहीं है, सब ऐसा नॉर्मल राशन। वर्मिसेली हो गया, एक आध दाल ले ली थी, मुझे छोला लेना था, मिक्स्ड दाल ली है मैंने, ये सारी चीजें हैं। अब बस जा रही हूँ मैं, मुझे एक वीडियो एडिट करना है कल के लिए, मेन चैनल के लिए, तो वो करूंगा। ये लिपस्टिक कितना प्यारा लग रहा है ना, ये इसका स्वॉच कल मैं मेरे मेन चैनल पर, मेन नहीं जो व्लॉग चैनल था उस पर आपको मिल जाएगा। ये जिस ब्रांड की है और इसके और जो वैरायटी, मतलब वैरायटी और जो कलर्स है इसमें उसके। चलिए ठीक है, मैं बंद करती हूँ कैमरा, ड्रेस वगैरह चेंज। आज हम लोग कोई मूवी भी देखेंगे, फ्राइडे नाइट है, तो अभी सोचा नहीं है कौन सी मूवी देखेंगे। टिमटे अंदर बुलाती हूँ उसको, टिमटे वो ड्रेस चेंज कर रही है। ये बहुत अच्छा लगता है, अगर आप रिलायंस में जाते हैं ना तो ये टेस्टीज पूरी आती है, ये इस टाइप से होती है, मठरी बोलते हैं ना जिसे, वो तो ये अच्छी होती है, टिमटिम को पसंद है, ये ले लिया मैंने। और ये तो वैसे घर पे भी बहुत इजीली बन जाती है, बट जैसे कभी बहुत भूख लगी या फिर अगर गेस्ट भी आए हैं तो ये बहुत टेस्टी होता है, फ्रेश होता है, ऐसा नहीं है कि बाय वन गेट वन है तो फ्रेश नहीं होगा, फ्रेश भी होता है, अच्छा लगता है टेस्ट में। मैंने इसलिए जब जाती हूँ रिलायंस तो ले लेती हूँ। और मैंने इस बार ये एक और एसेंस लिया है, रेड रोज लिक्विड वाला एसेंस, क्योंकि मैं सोच रही हूँ रेड कलर का केक बनाने के लिए टिमटिम के लिए। अभी टिमटिम मूवी देखना है कि सोना है? मूवी देखना है। मुझे तो लग रहा था आपको सोना है, आज आप आफ्टरनून में सोए भी नहीं हो। मुझे पता, मुझे नहीं, मुझे तो आपकी आईज भी ऐसे देख के लग रहा है कि आपको नींद आ रही है। नहीं पक्का? क्या हो गया? सॉक्स पहना है ना? ठीक है, बाय कर दो। बाय, गुड नाइट। गुड नाइट। मैंने आप लोगों से आई थिंक फ्राइडे नाइट को बात की थी और उसके बाद से मैंने बात ही नहीं करी। सो आज मैंने सोचा कि अभी मैं ब्लॉग एंड करती हूँ। आज ट्यूसडे है, ट्यूसडे के मंडे है, ट्यूसडे है, ठीक है। तो और मुझे आज ये रिसीव हुआ था पर्पल का डब्बा, तो इसमें तो बहुत सारी चीजें हैं, बहुत अच्छी अच्छी चीजें हैं। लिपस्टिक्स तो बहुत ही अच्छी अच्छी लॉन्च हुई है अभी पर्पल की, जिसमें मिनीज में आपको दिखाती हूँ, बट मिनीज में मैं प्रॉपर वीडियो बनाने वाली हूँ इसलिए अभी नहीं दिखाऊंगी। पर्पल की मिनीज लॉन्च हुई है जो कि, और कलर्स बहुत ही अच्छे अच्छे कलर्स हैं। सो इन पर तो मैं प्रॉपर एक मतलब रिव्यू टाइप का वीडियो करूंगी। इनफैक्ट एक सेट का मैंने पूरा स्वॉचेस शूट भी कर लिया है, तो बहुत जल्दी आपको मेरे ब्लॉग वाला जो चैनल था ना उस पर मिलेगा। सो कुछ चीजें थी जो मैं आपको दिखाना चाहती थी जो अभी न्यूली लॉन्च हुई है पर्पल में, स्टेक वर्क की, एनवाईबी और पर्पल की। तो उनमें से कुछ चीजें मैं आपको दिखाती हूँ, जो कि सबसे पहले ये है 4 आईलाइनर्स, जिसमें से एक जो है
ये वाला, ये भी एक आईलाइनर है, मैं भी खोल के दिखाती हूँ देन इसके बारे में। अभी मैं आपको थोड़े प्रोडक्ट्स के बारे में बता रही हूँ ना, जिनको अगर लेना होगा तो ले सकते हैं। अभी बहुत अच्छे ऑफर्स भी चल रहे हैं इनफैक्ट पर्पल पे, लाइक बाय 3 गेट 3 फ्री, इस टाइप के ऑफर्स पर्पल, मतलब स्टेक वॉकी में भी है, एनवाई में भी है एंड पर्पल में भी है, पर्पल स्पेसिफिक जो ब्रांड है। और ये दो और आईलाइनर्स हैं, ये दोनों सेम है बस कलर्स अलग है, तो मैं ब्लैक वाला ओपन करती हूँ। सबसे पहले ये है जेल लाइनर, ड्रामा क्वीन नेम है इसका, ये देखिए ये है जेल लाइनर। तो ये ऊपर इसका ब्रश दिया हुआ रहता है, ये ब्रश दिया हुआ रहता है आईलाइनर अप्लाई करने के लिए, एंड यहाँ पर इसका जेल लाइनर रहता है। हम लोगों का भी डिनर हो गया है, बस अब सोने की तैयारी है, सो आई थॉट कल मुझे ब्लॉग लाइव करना है तो एंड तो कर लूं। ये देखिए अंदर जेल लाइनर है, इसमें यहाँ पर ये एप्लीकेटर भी होता है। सो ये चीज बहुत अच्छी लाए हैं जो पर्पल वाले हैं। ये देखिए अब इसको मैं स्वॉच करके दिखाती हूँ, देख रहे हैं आप कितना जेट ब्लैक है। मुझे ना जेल लाइनर्स बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत ड्यूरेबल होते हैं, स्मज फ्री होते हैं, चाहे स्वेट से स्मज की बात करो आप या फिर वाटर से स्मज की बात करो। पहला तो ये था, इसी का मुझे ब्लू भी रिसीव हुआ है। ब्लू मैं अभी ओपन नहीं करूंगी बट इसका कलर बहुत अच्छा है, क्योंकि मैंने इसको ऐसे ही ओपन करके देखा था। ये देखिए ये जो मेरा ड्रेस का ब्लू है ना, ये जो मेरे जैकेट का ब्लू ऑलमोस्ट वैसा ही ब्लू है, बहुत ही प्रिटी लगेगा आईज पे, बहुत जल्दी लगाऊंगी। तो कलर्ड लाइनर्स का फायदा ये होता है ना कि आपने ज्यादा मेकअप वगैरह कुछ करना है नहीं, वो ऐसे ही अपने आप में आपकी आई मेकअप को एकदम स्ट्रॉन्ग कर देता है। देन ये पर्पल का एक आईलाइनर है और ये भी जेल लाइनर ही है, ऑलमोस्ट पैकेजिंग जो है वो वैसी ही है। मैं लिंक्स इन चीजों की दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, अगर आपको देखना होगा तो आप देख लीजिएगा। अंदर से ये भी ऐसे ही है। देन ये जो लास्ट है स्टेक वॉकी का आईलाइनर, वाओ ये लिक्विड लाइनर है, पैकेजिंग देखिए कितनी अच्छी है, बैडएस लिक्विड लाइनर। ये इसका एप्लीकेटर वाओ एकदम थिन वाला है, जेट ब्लैक। सो ये मुझे 4 आईलाइनर्स अभी रिसीव हुए, सो आई थॉट मुझे इस वीडियो में ये आपके साथ में शेयर करना चाहिए। और सिर्फ यही नहीं, पर्पल के हाइलाइटर्स भी आ गए हैं, 3 शेड्स मेरे पास आए हुए हैं, इनमें से ये देखिए मैंने ओपन किया। और ये खासियत ये है कि ये दोनों साइड से यूज कर सकते हैं आप, मतलब आप एक खरीदेंगे हाइलाइटर आपको 2 शेड्स मिलेंगे। जैसे कि इसमें अगर आप देखेंगे तो ये थोड़ा सा रोज गोल्ड काइंड ऑफ शेड है, एंड यहाँ पर आपको गोल्डन हाइलाइटर, 2 हाइलाइटर आपको एक ही हाइलाइटर में मिल जाएंगे, 2 शेड्स। और इसको मैंने स्वॉच करके भी देखा था, ये देखिए देख रहे हैं एकदम मस्त वाला ये गोल्डन, मतलब ये चीज मुझे इसकी अच्छी लगी कि ये बहुत ज्यादा चंकी नहीं है, बहुत ज्यादा ग्लिटरी नहीं है, वो नेचुरल सा ग्लो दिखता है। ये देख रहे हैं। सो ये जो मैंने किया था ये गोल्डन था, एंड अब मैं ये जो थोड़ा लाइट रोज गोल्ड टाइप का है, बहुत अच्छा लगा मुझे ये जो इनका हाइलाइटर है। ये है पर्पल टू मच डुअल हाइलाइटर। सो इसमें मुझे 3 शेड्स रिसीव हुए हैं। ये था शेड नंबर 1, इसके अलावा शेड नंबर 5 एंड शेड नंबर 3 भी है। इन पर अगर आपको इंडिविजुअल प्रॉपर, मैं बहुत जल्दी पर्पल का एक 1 ब्रांड मेकअप ट्यूटोरियल करूंगी तो उसमें आपको मिल जाएगा। आपको अगर नींद आ रही तो बेटा आप चले जाओ पापा के पास। नहीं आ रही आपको वीडियो में आना है? तो आ जाओ। ये ओपन ही नहीं हो रहा बेबी, आपसे भी नहीं होगा। मम्मा के तो नेल्स बड़े बड़े हैं फिर भी प्रॉब्लम आ रही थी मम्मा। तो एक साइड से इसमें भी रोज गोल्ड काइंड ऑफ शेड है, एंड दूसरे साइड से थोड़ा सा ब्रॉन्ज टाइप का हाइलाइटर है, मतलब उसमें एकदम गोल्डन था, इसमें उससे थोड़ा सा लाइट है। तो मतलब डिफरेंट टाइप के आपको शेड्स मिल जाएंगे हाइलाइटर में भी। सो ये एक मुझे न्यूली लॉन्च चीज अच्छी लगी। एंड लास्टली मैं आपको NYBay का दिखा रही हूँ। NYBay के बहुत अच्छे आई शेडोज लॉन्च हुए हैं। ये चीज बहुत ही अच्छी लगी मुझे, एंड बहुत ही पिगमेंटेड है। ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये ब्राउन कलर है, एंड मैं आपको इसका स्वॉच दिखाती हूँ, देखेंगे आप मेरे फिंगर पे, ये देखिए गोल्डन ब्राउन काइंड ऑफ। और इसमें बहुत सारे टिम को जो सबसे अच्छा लगा वो उसने हैंड में ले लिया। दिखाओ जरा कौन सा आपको अच्छा लगा। पिंक है ना, क्योंकि वो बेबी पिंक काइंड ऑफ शेड है, ब्लश पिंक यू कैन से।
सो ये वाला इवन इसको आप एज हाइलाइटर भी यूज कर सकते हैं। सो मुझे बहुत अच्छे लगे, बहुत अच्छे अच्छे शेड्स हैं। इसके भी लिंक मैं आपको दूंगी डिस्क्रिप्शन में, आप देखिएगा। एंड ऑफर अच्छा है, बाय 3 गेट 3, 3 चीजों के लिए पे करो आप और 3 चीजें आपको और एक्स्ट्रा मिल जाएगी। ये एक है पर्पल सिटी हॉर्स, पर्पल, ये देखिए, ये है पर्पल, अच्छा है, पिगमेंटेड है। और कौन सा शेड है बेबी, वो फाड़ना नहीं देती, मुझे आता है आपको ओपन करना। वाओ, ये तो बहुत ही प्यारा और ग्रीन टील ग्रीन टाइप का शेड है, मुझे भी देखना है ना। एंड लास्टली ये है ब्लैक, ये थोड़ा ग्रे टाइप का शेड है। तो अच्छे अच्छे शेड्स हैं। इनफैक्ट इनमें से एक आध ऐसे कलर्स हैं जो आपके पास हो तो आप बहुत सारे लुक्स में रॉक कर सकते हैं। जैसे कि जिसमें ये 2 शेड्स मैं कॉमन बोलूंगी आपको कि ये 2 भी ले लिया ना आपने तो आप बहुत सारे लुक्स क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा और बहुत सारी चीजें आई हुई है जो मैं आपको कभी और दिखाऊंगी, जैसे ये इतने बड़े बड़े बॉडी लोशंस। तो ऑफर्स अच्छे हैं, बाय 3 गेट 3 देख लीजिएगा आप लोग। एंड आई थिंक मैं ये व्लॉग यहीं पर एंड कर रही हूँ। और लाइक कर देना, लाइक बहुत ही कम आ रहे हैं, है ना टिम। पिछली बार कमेंट्स तो बहुत अच्छे आए थे उस वीडियो में, लेकिन लाइक्स जो थे वो थोड़े कम थे। तो लाइक जरूर प्रेस करना एंड वीक में एक व्लॉग आएगा, ठीक है। एंड तो चलिए ठीक है, ये व्लॉग मैं यहीं पर एंड कर रही हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। टिमू बाय बाय तो कर दो, बाय, गुड नाइट, गुड नाइट, गुड नाइट, चलिए बाय बाय, बाय बाय।